हेलो गाइस एंड वेलकम टू आवर चैनल। सो सकाल सकाल आज फ्राइड राइस पाई प्रिपरेशन स्टार्ट हो जाइए। परिया पत्र भजा भजा की रही जाइए और गरम मसला पे रोस्ट चलती। बड़ा ये हाई कर दौरान नना ये कौन कथा होते देन ये राइस बॉईल हो रही नड़िया कोरा रही काजू एवं आलमंड्स वगैरह सब सोप कर रखाई। बड़ भाईना ये खाऊँ देखो तो समय गाय ना बिल्कुल भी नहीं। ये आसे 3टा 3:30 है एपर्तन खाया होनी। तो ये चिन्नू कर बो ये शोई अच्छा मुझे टाटा बाय बाय कर पड़ोसी मिठा बढ़िया मिठा ये आम दी जा बस डिस्कसन कर कौन हम कौन नहीं जार बर्थडे सी तो शोई पड़ी ता पापा भी ये शोचते। ये सब पिज कटाकटी चलती। बड़ भाईना मो ननंद एंड मामुनी ये बसिक पिज कटाकटी चलती। ये सब काम दाम चलती। मामुनी आज होती हेड कुक सी हिसाब से आज खाया सब बनाऊँगी कौन चिड़िकी फेरे मामानी को कही सारे ये लाज करके देखा कौन चलती। अच्छा पनीर कुरमा कम चलती। ये नानी भी बस देखुं कौन चलती कौन नहीं प्रिपरेशन बुझुंट। ओके देन आफ्टर कौन गोटे चललानी ये डिस्कशन कौन पका कौन नहीं। ऑलरेडी ये बटर एंड तेल रे मामुनी आग कोरमा रेडी कर दौरान। देन आफ्टर टे गरम होता भी वर्षा तो पकाउला फिर भी गुड़गुड़ा जगह एत खरा होता। ग्रेवी बेस मसला पड़ जाता अदा पिज रसुण पेस्ट टमाटो ये सब बेस मसला रही है दही काजू पेस्ट आउ ये सब पनीर कटा चलता। आम भाईना भी बस नानी भी बस ये कान्हा खाऊँ पनीर ता बड़ दीदी खुआई दौरान। बड़ मामा को मागे मागे बोधे से खाई सारे पनीर केतेटा खंड आबे चलला प्रिपरेशन फ्राइड राइस पे जोटा कि आम ऑलरेडी परिया पत्र भाजिक रखी से बस खाली हल्का फ्राए होकर पड़े। ये आसले बो लुण पकापकी करदे कि आम जहाँ भी जापरानी जमी एक्सपीरियंस बो मैंने आमर अच्छा ये काना टुंगुर पुंगुर एक लगुच भाई आसी सहित लगुंट। काना एक्साइटेड बहुत एक्साइटेड ता बर्थडे केमती कौन हम केमती कौन सांग सांग ता बड़ बाबा प्रिपरेशन चालू कर सारे सेलिब्रेशन एंड देखो तो पिला के खुशी अच्छा ये बड़ना नहीं तार ता बेबी दीदी ता चिन्ना समस्त ये समस्त खुशी सब कम चलती। यहाँ बड़ नानी को बो ये भाई टेस्ट करमती कौन रही मामुनी जज करमती कौन होली से नर्वस थे बिकज यहाँ फर्स्ट टाइम करार ये मामू सांगे खेल चलती। ये चलती दी भाई भौणी 3 जन खेल देखो मामुनी हाई बाय करके चिन्नू हाई बाय करके साइड के पड़े ये मो बो बस ये कौन डिस्कसन चलती ना डिस्कसन तो चलता याडे पिज काटी काटी चिन्नू को हालत पूरा खराब बिठू आसी फेर गोटे कौन गोटे कहीदे पड़े चिन्नू को सेटा चिन्नू कही पारती लाजरे। ये सब कौन गोटे सीरीज डिस्कसन चलती नानी कौन गोटे चिड़ी कहते बोधे मामुनी को नहीं नहीं चलती तो सीरीयस डिस्कसन ये बापा ये मो हजबैंड अच्छा नना बस बो बस यहाँ हूँ आम फ्राइड राइस यहाँ खीरी यहाँ कचुम्बर होता एंड यहाँ आमर फेवरेट पनीर कुरमा एंड यहाँ हूँ कान्हार बर्थडे ता बड़ बापा द्वारा सजाई डेकोरेशंस एंड देखो कान्हार यहाँ फर्स्ट बर्थडे रो पिक्चर थिला एंड सेलिब्रेशन सरला पर यहाँ हूँ कान्हार बढ़िया बढ़िया गिफ्ट्स यहाँ ताकू सब मिलता चॉकलेट्स ड्रेसेस एंड वाओ ये कुर्ता तो मो बहुत फेवरेट। राति 12टा गोटे है पिला शोयर ना देखो 11टा के मुझे देख पारे भलसे पिला शोया को होनी कांदुचे आड़े पिला माने 4 जन शोई पड़े नना बो नानी अच्छा सका उपमार प्रिपरेशन स्टार्ट हो जाता रोस्ट होकर रखा सुजी एंड वेजिटेबल्स जहाँ मामुने आज करते सकाल ब्रेकफास्ट प्रिपरेशन चलता सब ठीक ठाक से कहले आज करेंगे बढ़िया होता कि आज उपमा मुझे अधिक तारीफ कर दूसरी भल होता। तो ये घीरे एक्चुअली आम यहाँ करूँ बिकज उपमाटा घीरे ही बढ़िया टेस्ट हुए। तो मामुनी सब अरेंजमेंट करके रखी थे गोटे पर गोटे चलता भूसंग पत्र आम बारी बढ़िया भूसंग पत्र था यूज होता एंड बीट गाजर बीन
पियाज एगुड़ा सब रखाई अदा कोराई रखाई पका हाँपाई गरम जेतु होता फुटुला पंचफुटण पकड़ा तो मामून टे डरी जाते मुझे थी मुझे डरी जाती बट स्टिल आम मैनेज करूँ सो गुड फाइन एबे तो सब चलची सबू एबे भृसंग पत्र पड़ला सी टिके चटकिला भलसे भृसंग पत्र उपमार भल फ्लेवर ऐड करता मैं पियाज पकईकि हल्का हल्का भाजीदेव टिके पिंक है पर्यंत देन आफ्टर सब वेजेस जहाँ सब आम कटाई रखाई से सब पड़गला एंड सेटा भलसे सटे हम ता टिके हल्का लुण आउ चीनी पड़ी टेस्टा को आउरी एनहांस करिवो जी जहाँ रहा हल्का हल्का फेर भजा होगला भलसे देन आफ्टर सुजी पकई देती पानी भी पकई देती एंड उपमा इज ऑलमोस्ट रेडी देन यहाँ आमर लंच प्रिपरेशन चिकेन चंग्रेजी आज होता मामुनी एंड आम समस्ते मिसिकी करूँ ये काना खाऊँ ये बड़ दीदी बेबी खाऊँ ता मौसी खुआई दौरान तापरे चिन्नू नाना ये बस क्या सहित कथा होती मामुनी एज यूजुअल करुँच एंड यहाँ आम खाइबा रेडी भात चिकेन एंड सलाड ये भाईना खाऊँ देखो तो ये ब्लॉग शेष कर भल लगी लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करदे।